ये हायासुंग का बेल्ट बेन हो गया एक साइड का, ये साइड का स्टार्ट नहीं हो रहा था, बेल्ट जो खराब हो गया। ये वाला जो बेल्ट है इसका नहीं मिलता है, तो हम लोग दूसरा गाड़ी का मिला के लगाएगा अभी। ये TVS का है, ये लंबा ज़्यादा है, इसको काट के लगाना पड़ेगा, बहुत लंबा ज़्यादा है। काटना हो गया, ये देखिए। आप लोग दूसरा गाड़ी लोग का भी ऐसा काट के मिला के लगा सकते हैं, कोई गाड़ी का नहीं मिलने से। ये देखिए हम काट के लॉक का जगह भी बना दिया। उल्टा लंबा इसको उल्टा घिसना पड़ेगा, थोड़ा सा पीछे साइड से मिलाना पड़ेगा थोड़ा सा। ये अभी हम लोग का हेड गेनिंग हो रहा है। ये बाइक जो है देखो अभी फिटिंग कर देगा। ये गेनिंग हो गया, ये लॉक बैठा रहा है। लॉक बैठाने के लिए आप लोग का पोलो होने से देखिए ऐसा बेल्ट लॉक का पैकेट को लगा के 8 नंबर 10 नंबर टी से ऐसा दबा दो, बेल्ट लॉक बैठ जाएगा। ये देखो आराम से, ठीक है, कोई तकलीफ नहीं, बढ़िया से बैठ